कहानी का नाम है लालच से सीख तक। एक गांव था सुखपुर। गांव हरा भरा था, लोग सीधे सादे थे। लेकिन उसी गांव में एक इंसान था जिसे लोग मन ही मन बुरा और लालची कहते थे। उसका नाम था ढोलू। ढोलू को न किसी से मतलब था, न गांव से, न पेड़ पौधों से। उसे बस पैसा दिखता था। ढोलू हमेशा चालाकी करता, कभी किसी का हक मार लेता, कभी मजदूरों को पूरा पैसा नहीं देता। वह कहता, दुनिया में वही चलता है जो चालाक होता है। गांव के बाहर एक बहुत पुराना बरगद का पेड़ था। ढोलू की नज़र उसी पर थी, क्योंकि वहाँ छोटी कंपनी और दुकानें बनाना चाहता था। वह बोला, इस बेकार पेड़ को काट दो, यही मेरी इमारत खड़ी होगी। गांव वाले जानते थे कि वही पेड़ गर्मी में जान बचाता है, पानी रोकता है और मुसीबत में सहारा देता है। सरपंच ने कहा, ढोलू तू लालची है, लेकिन इतना मत गिर। ढोलू हंस पड़ा। पेड़ से पेट नहीं भरता, पैसे से धरता है। अब तो ढोलू ने हद ही पार कर दी। ढोलू ने चोरी छिपे पेड़ कटवाने का इंतजाम कर लिया। उसने मजदूरों को ज्यादा पैसे का लालच दिया। जिस दिन पेड़ काटना था, आसमान भारी था, लेकिन ढोलू को फर्क नहीं पड़ा। कुल्हाड़ी चली, जड़ों की खुदाई हुई। अचानक तेज बारिश शुरू हो गई। पास का नाला उफान पर आ गया। गांव की एक झोपड़ी गिर गई। लोग चिल्लाने लगे। ढोलू भागा, लेकिन कीचड़ में फिसल गया। वह गहरे गड्ढे में गिरने वाला था। उसी बरगद की मोटी जड़ उसके पैरों में अटक गई। ढोलू कांप रहा था। जिस पेड़ को वह काट रहा था, उसी ने उसकी जान बचाई। उसने चारों तरफ देखा। गांव परेशान था, लोग डरे हुए थे। उसका सीना भारी हो गया। रात को ढोलू पहली बार रोया। उसे समझ आया कि वह सिर्फ हरामी नहीं, बल्कि अंधा बन चुका था। उसने खुद से कहा, अगर आज मैं मर जाता तो मुझे कोई याद भी नहीं करता। अगली सुबह ढोलू ने सबको बुलाया। उसने सबके सामने हाथ जोड़े। मैं गलत था, मैंने सिर्फ अपना फायदा देखा, अब नहीं। उसने पेड़ कटवाना रुकवाया। उसने नुकसान भरपाई की, मजदूरों को पूरा पैसा दिया। ढोलू ने कंपनी बनाई, लेकिन पेड़ को बचाकर बरगद को बीच में छोड़ दिया। उसने गांव में नए पेड़ लगवाए। अब वही ढोलू लोगों की मदद करता है। गांव वाले कहने लगे, इंसान कितना भी बुरा क्यों न हो, अगर समझ आ जाए तो बदल सकता है। अब ढोलू को समझ आया, लालच इंसान को बुरा बना देता है, लेकिन समझ उसे इंसान बना सकती है।